अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप। आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू टेस्ट ओएलपी थर्मल ओवरलोड प्रोटेक्टर। थर्मल ओवरलोड को टेस्ट करने का तरीका। ये मैंने थर्मल ओवरलोड का सर्किट बनाया हुआ है। इसके पॉइंट नंबर 1 और 2 के दरमियान बाई मेटेलिक स्ट्रिप होती है। 2 और 3 के दरमियान हीटर या रजिस्टर लगा होता है। ठीक है। ओवरलोड प्रोटेक्टर ओएलपी के पॉइंट नंबर 1 और 2 में बाई मेटेलिक स्ट्रिप होती है, जबकि पॉइंट नंबर 2 और 3 के दरमियान हीटर या रजिस्टेंस लगा होता है। 1 और 2 के दरमियान कंटिन्यूटी आनी चाहिए। अगर कंटिन्यूटी नहीं तो ओवरलोड प्रोटेक्टर ख़राब है। 2 और 3 के दरमियान हीटर होता है, तो इन दोनों पॉइंट्स के दरमियान भी कंटिन्यूटी आनी चाहिए। अगर नहीं आती तो भी ओवरलोड रिले ख़राब है।